नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी विथ रहीस। दोस्तों, बिहार एसएससी के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ी अपडेट निकल के आ रही है। बिहार कर्मचारी चयन आयोग जल्द ही बीएसएससी फर्स्ट इंटर लेवल के टाइपिंग टेस्ट शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का रिजल्ट तथा टाइपिंग टेस्ट का डेट जारी करने वाला है। दोस्तों, आपको पता ही होगा कि बिहार में 25 तारीख तक लॉकडाउन है। अगर 25 तारीख के बाद बिहार में लॉकडाउन खत्म होता है और अनलॉक की स्थिति आती है तो आयोग जल्द ही चाहेगा कि बीएसएससी इंटर लेवल फर्स्ट टाइपिंग टेस्ट शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का जो रिजल्ट है वो जारी करें और टाइपिंग टेस्ट का भी साथ साथ में डेट जारी किया जा सकता है। अगर 25 तारीख के बाद में बिहार में अगर लॉकडाउन खत्म होता है, क्योंकि कोरोना का दूसरी लहर अब डाउनफॉल में जा रहा है और बहुत से राज्यों में इसका जो असर है कम होते नज़र आ रहा है, जो कि एक बहुत अच्छी समाचार है। तो इस स्थिति में आयोग चाहेगा कि जल्द से जल्द इसका रिजल्ट प्रकाशित करके टाइपिंग टेस्ट लिया जाए, क्योंकि इस बहाली प्रक्रिया काफ़ी लंबी हो चुकी है और लगभग 7 साल कंप्लीट होने जा रहे हैं। दोस्तों, इसके रिगार्डिंग आज प्रभात समाचार पत्र में भी न्यूज़ प्रकाशित हुआ है। देखते हैं, जुलाई से पहले नहीं निकलेगा बीएसएससी एग्जाम का रिजल्ट, कोरोना का असर। ये प्रभात खबर समाचार पत्र से प्रकाशित हुआ है। यहाँ देख सकते हैं, लॉकडाउन से राजभाषा सहायक उर्दू अनुवादक परीक्षाओं की उत्तर पुस्तिकाओं का मूल्यांकन बीच में ही रुक गया है। इन परीक्षाओं का 2-3 माह पहले बीएसएससी ने आयोजन किया था और पिछले माह में ही मूल्यांकन शुरू हुआ था। चूँकि इन 3 परीक्षाओं में बैठने वाले छात्रों की संख्या महज 3000 से 15000 के बीच थी, लिहाजा सब कुछ सहज गति से चलता तो इस माह के अंत तक रिजल्ट आने की संभावना बढ़ रही थी। लेकिन इसी बीच 5 मई को लॉकडाउन की घोषणा हो गई और इसी के साथ इन परीक्षाओं का उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन भी रुक गया। अब यदि 25 मई के बाद लॉकडाउन हटा भी लिया जाता है तो जल्द इनका मूल्यांकन शुरू करना संभव नहीं होगा, क्योंकि मूल्यांकन कार्य में अधिकतर वरिष्ठ नागरिक को लगाए गए हैं। ऐसे में अब अगले माह के अंत तक मूल्यांकन शुरू नहीं हो पाएगा और जुलाई के पहले इन परीक्षाओं का रिजल्ट नहीं आ सकेगा। अब यहाँ देख सकते, रिजल्ट जल्द देने का प्रयास। लॉकडाउन खत्म होने के बाद हम लोग टाइपिंग टेस्ट आदि का जल्द आयोजन कर लंबित परीक्षाओं का रिजल्ट जल्द देने का प्रयास करेंगे। यह इस पर निर्भर करेगा कि कब लॉकडाउन हटता है और एक साथ या अगला फेज में कैसे वापस लिया जाता है। तो दोस्तों, आयोग जल्द ही कोशिश कर रहा है कि जो बीएसएससी इंटर लेवल फर्स्ट का टाइपिंग होना है वो जल्द से जल्द करवा लिया जाए, पर लॉकडाउन की स्थिति में अभी परीक्षा टल रहा है। अगर 25 तारीख को अगर ख़त्म हो जाता है लॉकडाउन तो आयोग जून के फर्स्ट वीक तक जो शॉर्टलिस्टेड कैंडिडेट का रिजल्ट है वो प्रकाशित करने का कोशिश करेगा और जून एंड तक या जुलाई फर्स्ट वीक तक परीक्षा जो है टाइपिंग टेस्ट का वो करवाने की कोशिश करेगा। यहाँ देख सकते हैं, ये जो न्यूज़ आया है ओम प्रकाश पाल जो बिहार एसएससी सचिव हैं उन्हीं के द्वारा ये बात कहा गया है। जून अंत से पहले नहीं होगी प्रथम इंटर स्तरीय का टाइपिंग टेस्ट। यहाँ पे जून अंत से बात कहा जा रहा है कि जून अंत से पहले नहीं होगी प्रथम इंटर स्तरीय टाइपिंग टेस्ट भी। प्रथम इंटर स्तरीय परीक्षा का टाइपिंग टेस्ट भी जून अंत से पहले नहीं हो पाएगी, जबकि यदि लॉकडाउन नहीं लगता है तो इस माह ले लिया जाता। इसका लगभग 45,000 छात्रों का बेसब्री से इंतजार है। दोस्तों, इससे साफ जाहिर होता है कि आयोग जो है टाइपिंग टेस्ट के रिगार्डिंग पूरी तैयारी कंप्लीट, पर लॉकडाउन के कारण टाइपिंग टेस्ट कंडक्ट नहीं हो पाया। तो दोस्तों, जैसे ही लॉकडाउन ख़त्म होता है तो आपको टाइपिंग टेस्ट के लिए तैयार रहना होगा। अब आगे देख सकते हैं, अधिकतर पदों के लिए टाइपिंग टेस्ट जरूरी। करीब 13,000 पदों पर नियुक्ति के लिए ली गई परीक्षा में अधिकतर पदों पर टाइपिंग टेस्ट जरूरी है और मुख्य परीक्षा में अंकों के आधार पर चयनित 52,000 छात्रों में 45,000 को अंतिम चयन के लिए इसमें शामिल होना होगा। इसमें से लगभग 4,500 छात्रों का फिजिकल टेस्ट भी होना है। इसमें भी देरी होगी। तो दोस्तों, लॉकडाउन के जस्ट बाद ही फिजिकल टेस्ट के लिए भी जिन छात्रों को शॉर्टलिस्टेड किया गया है
उनको भी तैयार रहना होगा। तो दोस्तों, बिहार एसएससी के रिगार्डिंग एक बहुत ही बड़ी अपडेट है, क्योंकि जो भी कैंडिडेट टाइपिंग टेस्ट की तैयारी कर रहे हैं वो अपनी तैयारी ज़ोर शोर से कर लें, क्योंकि अब ऐन वक्त आ गया है। अब जल्द ही टाइपिंग हो सकता है, आपके पास 1 से 1.5 महीने का और समय बच गया है। तो अपना तैयारी को और स्ट्रॉन्ग करके बीएसएससी में एक सीट पक्का करने की कोशिश करेंगे। दोस्तों, आपको वीडियो कैसा लगा? अगर अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर ज़रूर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।